पहले नंबर के वाले जानवर की कीमत है 5,70,000 यस नो। ये वाला जानवर मिलेगा 7,20,000 रुपये का यस और नो। तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है, जो भाई कहते हैं ना आप वीडियो में रेट बताया करें, इंशाल्लाह आपको रेगुलर बेस के ऊपर इस तरह के नगीने मिलते रहेंगे और रेट भी इंशाल्लाह इंतहाई मुनासिब कीमत में मिलेंगे ये वाले जानवर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स एंड फार्मर्स। उम्मीद है सब दोस्त खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं हमारा पेज और यूट्यूब का चैनल प्रगट डेयरी फार्म। और माशाल्लाह से आपको जानवर तो काफ़ी सारे खड़े हुए हैं। 3 नगीनों का शौक करवाएंगे। 2 जानवर प्रेग्नेंट हैं, एक माशाल्लाह से सुआ हुआ है, फर्स्ट टाइमर हिफरे हैं। एक से बढ़कर एक जानवर होगा। वीडियो को एंड तक देखना है, वीडियो को स्किप नहीं करना। वीडियो को शेयर लाजमी किया करें, माशाल्लाह के कमेंट्स किया करें। ये देखें माशाल्लाह से लोकेशन हमारी नोट कर लें। फतेहपुर डिस्ट्रिक्ट लिया। जो भाई मुल्तान से आएगा 130 किलोमीटर, जो भाई मियाँवाली से आएगा 140 किलोमीटर, जो भाई KPK से आएगा 80 से 85 किलोमीटर। वीडियो को एंड तक देखते रहें। अगर वीडियो हमारी अच्छी लगे दोस्तों के साथ शेयर करनी है, लाइक करना है, प्यारे प्यारे कमेंट्स करने हैं। दोस्तों माशाल्लाह से फर्स्ट नंबर वाला जानवर चेक करें। दांतों में 4 दांत, नीचे बछड़ा, तीसरा दिन सुआ है। माशाल्लाह से बहुत फेस क्वालिटी भी देखें और प्रिंट ठप्पा भी देखें, अडर क्वालिटी भी दिखाते हैं। माशाल्लाह से बहुत प्यारे गुले लगे हुए हैं। और माशाल्लाह की कमेंट्स लाजमी किया करें, दोस्तों के साथ शेयर किया करें। वीडियो हमारी अच्छी लगे तो लाजमी शेयर किया करें। इंशाल्लाह इस तरह के नगीने आपको रेगुलर बेस के ऊपर हमारे फार्म के ऊपर मिलेंगे। जिस दोस्त ने मौके पे आना हो मौके पे आया करें। और बातमाद तरीके से आप परचेजिंग भी कर सकते हैं और ऑनलाइन भी बातमाद तरीके से जानवर ले सकते हैं। ये देखें इस तरह के नगीने हर टाइम हमारे पास अवेलेबल होते हैं। जिस तरह का दोस्तों को जानवर चाहिए उस तरह का जानवर मिलेगा इंशाल्लाह। ये देखें बहुत बड़े स्ट्रक्चर वाला जानवर है, माशाल्लाह से बहुत हैवी वेट जानवर है। तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है, वीडियो को शेयर लाजमी करना है, प्यारे प्यारे कमेंट्स करने हैं। फर्स्ट टाइमर होके इसके थन खिले भी देखें और माशाल्लाह से शराफत चेक करें। दोस्तों से तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है, वीडियो को शेयर लाजमी किया करें। और दूसरे नंबर वाला भी जानवर आपको चला फिरा के दिखाते हैं। और माशाल्लाह ये देखें नगीना चेक करें, अडर क्वालिटी भी देखें, फेस क्वालिटी भी देखें। और माशाल्लाह से और जानवर तो और भी खड़े हुए हैं। आपको सब जानवरों का शौक करवाते हैं, एक से बढ़कर एक जानवर है। वीडियो को एंड तक देखते रहें, वीडियो को स्किप नहीं करना। माशाल्लाह दोस्तों फर्स्ट नंबर, ये सेकंड नंबर पे जानवर है, सॉरी फर्स्ट नंबर जानवर है। ये देखें कदो कामत भी चेक करें, बहुत बड़े स्ट्रक्चर वाला जानवर, बहुत हैवी वेट जानवर। इसकी शराफत भी चेक करें और अडर क्वालिटी भी देखें। माशाल्लाह से इम्पोर्टेड वाला हवाना, फेस क्वालिटी भी बहुत प्यारी और थन खिले भी बहुत प्यारे लगे हुए हैं। तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट होती है वीडियो को शेयर किया करें, बाकी मौके पे आया करें। मौके पे आके जानवर को चेक करके परचेजिंग किया करें। जिस दोस्त को चाहिए जानवर बातमाद तरीके से ऑनलाइन भी परचेज कर सकता है। ये देखें इस तरह के नगीने रेगुलर बेस के ऊपर हमारे फार्म के ऊपर होते हैं। फर्स्ट टाइमर होके इसकी लेंथ, हाइट और पुट्ठा, थान, गुल्ले चेक करें, अडर क्वालिटी देखें, सूने में माशाल्लाह से देखें तैयार है जानवर। 1 दिन ले, 2 दिन ले, हफ्ता ले, बिल्कुल तैयार जानवर है माशाल्लाह से। बड़े हाइट वाला जानवर है। पहले नंबर के वाले जानवर की कीमत है 5,70,000 यस नो। ये वाला जानवर मिलेगा 7,20,000 रुपये का यस और नो। तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है, जो भाई कहते हैं ना आप वीडियो में रेट बताया करें, इंशाल्लाह आपको रेगुलर बेस के ऊपर इस तरह के नगीने मिलते रहेंगे और रेट भी इंशाल्लाह इंतहाई मुनासिब कीमत में मिलेंगे ये वाले जानवर। तीसरे नंबर वाला भी जानवर आपको चला फिरा के दिखाएंगे और चेक करवाते हैं माशाल्लाह से। दोस्तों माशाल्लाह से तीसरे नंबर पे जानवर भी चेक करें। ये भी फर्स्ट टाइमर, हाइट, कद्दो कामत, थन गुले चेक करें। माशाल्लाह से फर्स्ट टाइमर होके इसकी जिसामत भी चेक करें। बहुत बड़े स्ट्रक्चर वाला जानवर, माशाल्लाह से बहुत हैवी वेट जानवर। थन खिले भी देखें, सूने में तकरीबन 1 हफ्ता ले जाएगी। थन खिले बहुत प्यारे लगे हुए हैं। चला फिरा के भी आपको दिखा रहे हैं, आपकी आंखों के सामने चल रही है वीडियो, कोई जूम नहीं है। बड़ा जानवर है, मौके पे है, इंशाल्लाह वीडियो से भी बढ़कर नजर आएगा आपको इंशाल्लाह। तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट होती है हमारे फार्म का विजिट किया करें, मौके पे आके जानवरों की परचेजिंग किया करें।
तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है वीडियो को स्किप नहीं करना, वीडियो को शेयर करना है। रेट आज यस नो वाला होगा, फाइनल रेट होगा 6 लाख रुपए में। इसकी भी डील बना सकते हैं जिस दोस्त को ये जानवर अच्छा लगे। यस और नो वाला रेट है 6 लाख। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए इजाज़त लेते हैं। पाकिस्तान जिंदाबाद। जानवर तो अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी सारे खड़े हुए हैं। पाकिस्तान जिंदाबाद।